क्या आपको पता है सेकंड हैंड कार में मीटर से छेड़छाड़ क्यों किया जाता है? अगर किया जाता है तो हम कैसे चेक करें? अगर आप एक सेकंड हैंड कार खरीद रहे हैं तो बहुत सी बातों का आपको ध्यान रखना बहुत जरूरी होता है। पुरानी कार बेचते समय अक्सर कार के मीटर से छेड़छाड़ की जाती है। हालांकि कुछ बातों का ध्यान रखकर इसका भी पता लगाया जा सकता है कि डिजिटल और एनालॉग दोनों ही तरह के मीटर के साथ छेड़छाड़ किया जा सकता है। लैपटॉप या फोन से मीटर की चिप को कनेक्ट करके कार के मीटर से आसानी से छेड़छाड़ की जा सकती है। इसीलिए पुरानी कार खरीदते समय गाड़ी की सर्विस हिस्ट्री को जरूर चेक करें। जिस सर्विस सेंटर पर कार सर्विस होती है वहां भी जाकर कार की जानकारी ले लेना चाहिए। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर करें। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।